वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में अनबॉक्स करने वाली हूँ टॉयबल्क की तरफ से आने वाले 7 फीट के टेडी बियर को, वो भी येलो कलर, जिसका पिक आप लोगों ने ऑलरेडी थंबनेल में देख लिया है। और ये अभी बंद है इस बड़े से पैकेट में। अभी हम लोग इसे अनबॉक्स करेंगे और आपको दिखाएंगे कि इसकी क्वालिटी कैसी है, इसकी हाइट कितनी है और सबसे इम्पोर्टेंट कि आप लोग इससे किस तरह बाय कर सकते हो। सो लेट्स अनबॉक्स इट यार। सो ब्यूटीफुल, इसको तो मन कर रहा है आम समझ के खा जाऊं। ये देखिए दोस्तों कितना प्यारा कलर है, एकदम आम जैसा। गाइस ये देखिए, आई हैव अ बड़ा सा मैंगो, वो भी पीला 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 पीला, बहुत रसीला। लेकिन ये है टेडी, अनफॉर्चुनेटली। ये मुझे सबसे ज़्यादा फेवरेट लगता है क्योंकि इसका कलर बहुत ही शाइनी, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। इसलिए मैं ऐसा कर रही हूँ फटाफट से कट, ताकि आप लोग को और अच्छे से दिखा सकूँ। वो यस, और कहीं से यो। तो गाइस ये देखो आप, कितना बड़ा सा टेडी है। अभी भी ये पैकेट के अंदर बंद है, बट फिर भी यार पता चल रहा है कि कितना ज़्यादा बड़ा है। और मैं इसको अब और भी ज़्यादा अच्छे से ओपन करने के लिए एक्साइटेड हूँ। बहुत ही अच्छे से पैक करके भेजा गया, ये मुझे सबसे अच्छी बात लगी है इसकी। ये देखिए मैंगो कितना सुंदर, पूरा येलो येलो प्यारा प्यारा टेडी। जय बजरंगबली, बोलो बोलो जय बजरंगबली जी की। तो गाइस टेडी तो फाइनली निकाल लिया हम लोगों ने। इतना भारी था कि मेरा निकालते निकालते हालत ख़राब हो गया। बट या आई एम वेरी सेटिस्फाइड विद दिस कलर। ये मेरा फेवरेट कलर बन चुका है इस टेडी को देखने के बाद। और ये बहुत ज़्यादा मोटू छोटू है। अगर मैं इसके फर को आपको दिखाऊं तो देख सकते हो कितना ज़्यादा इसका शाइनी फर है। एंड बहुत ज़्यादा वो जो फरी फरी वाला फैब्रिक होता है, वही वाला फैब्रिक इसमें यूज़ किया गया और बहुत ही प्यारा लगता है। कहीं कहीं पर देखने पर अचानक से जब लाइट पड़ता है तो ऐसा लगता है कि ये गोल्डन है, बट नहीं, ये बिल्कुल येलो है। येलो एंड ऑरेंज जैसा लगता है। और इसका नोज़ देखिए आप, नोज़ थोड़ा सा गोल्डन गोल्डन टाइप का बनाया गया और बहुत ही ज़्यादा वेलवेटी वाला फैब्रिक यूज़ किया गया है। खेत इसकी बॉडी बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही है और साथ ही साथ इस टेडी को तो इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव बना रही है ये। और इसके पैर इतने मोटू छोटू हैं कि क्या बताऊं, मतलब हाथी जितने मोटे पैर है। और इसका हाथ भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। और मेरा टेडी तो है ही प्यारा, राज दुलारा, मेरे से भी ज़्यादा सुंदर, मेरे से भी ज़्यादा बड़ा। तो अब हाइट की बात हो ही रही है तो चलिए चेक भी कर लिया जाए कि ये टेडी मेरे से कितना बड़ा आता है। क्योंकि मेरी हाइट है 5.5 फीट की, ये टेडी है 7 फीट का। सो लेट्स चेक। सो गाइस हियर यू कैन सी ये टेडी कितना बड़ा है। यदि मैं अपने पैर से चेक करके दिखाऊं ऐसे, तो एक्चुअली मैं थोड़ी सी टिल्टेड हूँ क्योंकि ये टेडी काफ़ी हैवी है। आप उसको सीधा रख करके खड़ा नहीं रख पाओगे, तो वजह से मुझे थोड़ा सा टिल्ट होकर इसको खड़ा रखना पड़ रहा है। बट या यू कैन सी द हाइट, बहुत ही अच्छी हाइट है इसकी। और अगर मैं आपको विड्थ दिखाऊं तो ये देखिए इसके विड्थ, मैं इसके पीछे पूरी छुप चुकी हूँ। इतना ज़्यादा मोटू छोटू है ये, इसी बात से आपको पता चल रहा है। हाइट दिखा दिया मैंने, आपको विड्थ दिखा दिया। अब बात करते हैं सबसे ज़रूरी चीज़ की, क्योंकि मुझे पता है आपके माइंड में चल रहा होगा यार इतना बड़ा टेडी है, इतना हैवी है, तो हम लोग इसको धोएंगे कैसे। बट नो प्रॉब्लम गाइज, क्योंकि इसके पीछे ये देखो आप, यहाँ पर दिया हुआ है ये चैन, जिसके अंदर से आप आराम से सारी रुई को निकाल करके सिर्फ इसके कवर को खींच सकते हो। और जब उसका कवर सूख जाए धो धा करके, तब आराम से रुई घुसाइए और बना लीजिए इसको जैसे कहता है। और इसके पीछे एक छोटी सी पुछड़ी भी मुझे दिखी है, ये देखो, दिख रही है छोटी पुछड़ी? नहीं भी दिख रही है तो भी कोई बात नहीं, इट्स ओके गाइस। तो दोस्तों मुझे टॉयबल्क की तरफ से आने वाला ये टेडी काफी ज्यादा पसंद आया, क्योंकि ये काफी ज्यादा मोटा ताजा है, जो कि इसकी सबसे अच्छी बात है। क्योंकि मोस्ट ऑफ द टेडीज जो बनते हैं वो लोग ऐसे बनते हैं, लगता है कि पोलियो मार गया है, मतलब एकदम पतला सुटका सा होता है। बट इसमें जैसा कि हाइट के साथ साथ इसके विड्थ को भी मेंटेन किया गया है और इसमें रुई भी बहुत अच्छी खासी भरी गई है, जैसे कि इसका वेट भी आपको पता चल रहा होगा। मतलब मेरे हाथ दर्द कर ले लिटरली वाले इसको उठाने में। तो बहुत अच्छा लगा मुझे इसकी क्वालिटी भी, और साथ ही साथ फर वगैरह तो है ही कमाल का। ऐसा है कि आप यदि इसको धो भी देते हो तो भी ये खराब नहीं होने वाला। सो यस, मुझे तो ये काफी पसंद आया एंड आई नो आपको भी बहुत ज्यादा पसंद आ रहा होगा। तो अगर आप इसे बाय करने का मन बना रहे तो आपको अमेजोन का बाय लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है। और साथ ही साथ टॉयबल्क का अपना खुद का भी वेबसाइट है, जहां से आप इसे जाकर इजीली इसे बाय कर सकते हैं। उसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो उसे जरूर से चेकआउट कीजिए। और अगर आप इसे मेरे ही लिंक से बाय करते हैं तो आपको मिलेगा
ये फ्री गिफ्ट, एक लिटिल हार्ट। तो ये हो जाएगी आपके लिए एक फायदे की बात। और साथ ही साथ एक और फायदा आपको ये होगा कि आपको इतना ही प्यारा मोटू साटू टेडी मिलेगा। क्योंकि हो सकता है आप खुद से जाके यदि सर्च करके लेते हो तो यार कुछ भी मिल जाता है, मतलब बस लिखा हुआ रहता है 7 फीट बाद, वो होता नहीं है। क्योंकि मैं इस तरह पहले भी झिला चुकी हूँ। आप लोग मेरे चैनल पे चेकआउट करना, एक बार 7 फीट का टेडी ऑर्डर किया था, 4 फीट का मिला था, बट ये बिल्कुल सही है एंड आई रियली लव्ड इट। दोस्तों आप लोग भी ऐसे खरीद कर अपनी गर्लफ्रेंड को गिफ्ट कर सकते हो, अपने फ्रेंड को गिफ्ट कर सकते हैं, किसी किड को देना चाहते हो तो यार वो तो बहुत खुशी हो जाएगा। मतलब किसी को भी आप देते हो ना, जायंट टेडीज हर किसी को पसंद आते हैं। सो मस्ट गिफ्ट टू देम एंड मेक देम हैप्पी लाइक मी। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने बोलो टेडी, सब्सक्राइब, और कमेंट में बताइए ना कि ये टेडी कैसा लगा। तो मिलती है आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।